Good morning, students. Today we will read Unit 2nd poem Bird Talk. Things said the robin, things said the jay, sitting in the garden, talking one day. तो इस पोएम में दो बर्ड्स होती हैं. एक का नाम होता है रॉबिन और एक का नाम होता है जय. ये दोनों एक दिन गार्डन में बैठ के बातें कर रहे होते हैं. Think about people, the way they grow. They don't have feathers at all, you know. तो ये लोग बोलते हैं पीपल मतलब इंसान. तो ये लोग सोच रहे होते हैं जो इंसान है वो कैसे बढ़ते हैं. उनके पास तो फेदर्स मतलब पंख भी नहीं होते हैं, फिर भी ये कैसे बढ़ते हैं. दे डोंट ईट बीटल्स. बीटल्स मतलब होता है छोटे छोटे कीड़े. दे डोंट ग्रो विंग्स. ना ही उनके पास पंख होते हैं. दे डोंट लाइक सिटिंग ऑन वायर्स एंड थिंग. तो ना ही ये हमारी तरह छोटे छोटे जीवड़े या कीड़े खाते हैं और ना ही इनके पास पंख होते हैं और ना ही इन्हें हमारी तरह वायर्स पे बैठना पसंद है. Things said the robin, things said the jay. Are not people funny to be that way? क्या तुम्हें नहीं लगता ये जो इंसान है वो अपने आप में कितने ही मजाकिया हैं.